डियर स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू चैनल एल्प्स एकेडमी। कैसे हैं आप लोग? मैं दुआ करता हूँ आप सब अच्छे हों और तंदुरुस्त हों। हमारा जो चैप्टर है वो वोवल यू का साउंड है और कई क्लिप्स हमारी इसके बार आ चुकी हैं। हमारे क्लास पॉइंट और गया था वोवल यू का, हम आज वो भी आपको पढ़ा रहे हैं कि आर की वजह से साउंड कैसे चेंज हो जाता है। देखिए, यू का जो मेन साउंड है वो छोटे आ का है, सब जानते हैं। छोटा जैसे यू बी कप, यू बी पप की जगह चेंज भी हुआ। अब आर से क्या फ़र्क पड़ता है हम आपको बताते हैं। देखिए, यू आर ई, यू के साथ आर है और आखिर में ई लगा हुआ है, तो उसके साउंड में कैसे फ़र्क आता है। देखिए, सी यानी कि का और यू आर ई, इसे बोलते हैं क्योर। क्योर जो मेन जो साउंड है इसका वो इस तरीके से आना चाहिए। देखिए, पहले छोटा ऊ, फिर छोटा के साथ रा, क्योर। आप बोल के देखें, क्योर क्योर क्योर, इलाज करना, क्योर। इस तरीके से पी यू आर ई, हम कहते हैं प्योर, बिल्कुल प्योर है, वर्ड बोलते हैं प्योर। साउंड हमारा क्या आना चाहिए? ये प्योर। ये हमारी जो आइटम है बिल्कुल प्योर है, बिल्कुल प्योर है। ठीक है। एस यू आर ई, श्योर श्योर श्योर। ये साउंड इसलिए हिंदी में लिखे ताकि पढ़ने में आसानी हो। काफ़ी मिस्टेक्स होती है पढ़ने के अंदर और हमारा मकसद यही है कि अच्छी तरीके से पढ़ना आ जाए, फिर आगे संडे से हम आपको कराने हैं। ए डबल एस यू आर ई, एश्योर, यकीन दिलाना किसी को, एश्योर एश्योर। ठीक है। इस तरीके से एम ए एन मैन, यू आर ई, मैन्योर मैन्योर, ये लिखा हमने, मैन्योर, खाद डालना। इस तरीके से आगे लिखा पी आई सी, पिक, टी यू आर ई, चर, क्योंकि टी यू आर ई की जगह पर आता है और साउंड जो है ना वो चा का निकलता है। च, चारा, चर, पिक्चर, हम कहते हैं पिक्चर। पिक्चर वर्ड नहीं है, पिक्चर। कहते हैं ना, पिक ले लीजिए, फोटो के लिए पिक, ये लिखा मैंने, पिक्चर पिक्चर। एफ यू टी यू आर ई, फ्यूचर फ्यूचर, ये लिखा। एफ ई एफ ई टी आर ई, चर, फीचर फीचर। टी ओ आर, टॉर, टी यू आर ई, चर, टॉर्चर, किसी को टॉर्चर करना, किसी पर दबाव डालना है। सी आर ई ए टी यू आर ई, क्रिएचर क्रिएचर। इस तरीके से और भी वर्ड है, जैसे एम आई एक्स, मिक्स, टी यू आर ई, यस, मिक्सचर। इस तरीके से जैसे कि एफ यू आर फर, एन आई टी यू आर ई, क्या होगा ये? यस, फर्नीचर फर्नीचर। ये हमारा चर का साउंड, टी यू आर ई, चर। आगे देखिए, कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जो अलग से और वर्ड्स होते हैं और लिखा कुछ और जाता है और पढ़ा कुछ और जाता है, ऐसे वो सारे वर्ड्स होते हैं। एफ एल यू आर ई, अब ये फेल्योर है, लेकिन क्या पढ़ेंगे? फेलियर फेलियर लिखा, फेलियर फेलियर। एफ आई जी यू आर ई, जैसे यहाँ काफ़ी मिस्टेक करते हैं बच्चे, कहते हैं फिगर। फिगर वर्ड नहीं है, फिगर फिगर, आ फिग फिगर। देखिए, बोले फिगर, बोले फिगर, यस। टी आर ई ए एस यू आर ई, ट्रेजर, जा नहीं है, य, ट्रेजर। ये मैंने इसने शाह लिखी है, बिंदी लिखी, ट्रेजर, और आगे और इसको क्लियर करा, ट्रेज, हा और ट्रेजर, खजाना, ट्रेजर। पी एल ई एस यू आर ई, पी यानी कि पा, ये टा फा जो वर्ड है वो आपको बता रखे पहले, ये सॉरी लेटर्स। प्लेजर प्लेजर, खुशी। ठीक है, आई थिंक समझ में आ गया होगा आपके। ये वर्ड्स लिखे हुए बोर्ड पर हमारे, इसकी प्रैक्टिस करें अच्छी तरीके से। अब हम बहुत जल्दी आपसे मुलाकात करेंगे नेक्स्ट क्लिप के अंदर। हम आगे आपको और भी चैप्टर्स देने हैं। साउंड्स हमारे तकरीबन कंप्लीट हो चुके हैं। अब एक क्वेश्चन है, बच्चा बार बार पूछ रहे हैं कि सर वाई कॉन्सोनेंट है, वॉवेल है, बताइए। नेक्स्ट क्लिप हम इसी के ऊपर देंगे, फिर सेंटेंसेस वगैरह और भी बहुत सारे चैप्टर्स हैं, इंशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप वो क्लियर कराएंगे। और हमारे साथ बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारी वीडियोस आपके पास आते रहें और बेनिफिट होता रहे। एंड डू नॉट फॉरगेट टू प्रेस बेल आइकन, शेयर भी करें और लाइक भी करें। थैंक यू।